आपका फेवरेट फूड आपके नेचर को मैच करता है और ये गूगल के अकॉर्डिंग है, आओ देखते हैं। ओके, अगर आपको पानी पूरी पसंद है तो आपको एडवेंचर और फन भी बहुत पसंद होगा। भाई ना मुझे एडवेंचर पसंद है और ना मुझे पानी पूरी, तो मुझे लगता है ये ठीक ही है। अगर आपको पिज्जा पसंद है तो आप ट्रेंडी और क्यूट होगे। भाई क्यूट का तो पता नहीं, लेकिन भाई मुझे ट्रेंड के साथ रहना बहुत पसंद है। तो यस, चॉकलेट, रोमांटिक और स्वीट। यार चॉकलेट तो मुझे बहुत पसंद है, लेकिन इन चीजों से मेरा विश्वास उठ गया भाई, तो मैं नहीं मानता इस चीज में। मोमोज, फूडी और काम। यार मोमोज तो मुझे पसंद है और फूडी भी बहुत बड़ा हूं, लेकिन काम तो मैं नहीं हूं, लेकिन हाँ फिर भी मैं यस बोलूंगा। ओके, काजू कतली, स्वीट और केयरिंग। काजू कतली तो मुझे बहुत पसंद है और स्वीट और केयरिंग भी मैं थोड़ा बहुत हूं, तो यस। ओके, मैगी, लेजी बट क्रिएटिव। इसका आंसर आप मुझे कमेंट्स में बताना।